भाई मट्टो हो गई हमारी थोड़ी सी बीमार, तो उसको दवाई दिलवाने ला रहा हूँ अभी। मॉल टाउन में जा रहे हैं, यहाँ पे एक क्लिनिक है अच्छा, तो बस वहीं जा रहे हैं। और क्या खांसी थोड़ी सी लगा लो, मौसम चेंज हो गया ना तो इसलिए। और मेट्रो में इसलिए लाऊंगा क्योंकि उसको ऐसा मेट्रो में घूमना बड़ा अच्छा लगता है। मज़ा आ रहा है। हाँ हाँ, मज़ा आ रहा है। मेट्रो में घूम के तो पूरी खुश रहती है। अब इंजेक्शन भी लगेगा मट्टो। पैसे कभी इधर देखेगी कभी उधर देखेगी। तो इधर भी आ गया इधर मट्टो। चलो चलो आप अब इधर मजे हो रहे हैं मट्टो में। बस आने वाला है हॉस्पिटल। नो भाई मट्टो आ गई है हॉस्पिटल। चलो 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 चल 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 दवाई दिलाऊंगा चल। इंजेक्शन लगवा दूँ? ये कूद जाएगी पक्की है। तो भाई मट्टो को लगेगा इंजेक्शन। चल खड़ी हो जा, पीछे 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 खड़ी हो जा। बस तेरे लिए ही लगाइए, ये बैठ जा।